उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटों में अलग अलग स्थानों पर बिजली चमकने और गरज चमक के साथ बौछारें पड़ी हैं। मौसम विभाग की एक विज्ञप्ति में बताया गया है कि सीतापुर, मुरादाबाद, सहारनपुर, बिजनौर, एटा, बरेली, बलिया, कन्नौज, जालौन, प्रतापगढ़, बांदा, वाराणसी, बागपत और हापुड़ जिलों में भारी बारिश की सूचना है। राज्य में सबसे ज्यादा अधिकतम तापमान 37 डिग्री सेल्सियस बस्ती में दर्ज किया गया, जबकि मुजफ्फरनगर में सबसे कम न्यूनतम तापमान 21.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। विभाग ने आपको बता दें कि आज को भी राज्य में